मेरे हाथ में एक कविता संग्रह है, मोर्चे पर विदा गीत। युवा कवि विहाग वैभव का यह कविता संग्रह है। इसमें जितनी भी कविताएं हैं, सारी कविताएं एक से एक हैं। मैं कई दिनों से सोच रहा था कि इसकी एक दो कविताएं आप तक पहुंचाऊं। एक कविता का पाठ करने जा रहा हूं मैं। कविता का शीर्षक है, बहुत मामूली सी चीज़ें चाही थी उन्होंने। कविता इस प्रकार है, मेरे पुरखों ने एक छत चाही थी, धूप सर्द और बारिश से जो छुपा सके सिर। बच्चे जब थरथराते थे ठंड में, तो पिता की आत्मा कटी पतंग सी कांपती हुई गिरने लगती थी पीड़ा के महासागर में। खेत का इतना भर टुकड़ा चाहते थे वे कि मिट्टी भर भूख की मक्तल नुमा हवेली पर बंधुआ हुए बगैर परिवार को जिंदा रखा जा सके और न्यूनतम आत्माभिमान का सौदा कर लाए गए अन्न से बच्चों की क्रूरतम मृत्यु को स्थगित किया जा सके। जबकि वे जानते थे मनुष्य के नंगेपन के आगे देह का नंगापन कुछ भी नहीं, फिर भी बच्चों का, बीवी का तन ढक जाए कि सभ्यताएं बची रह जाएं नंगी होने से, इतना भर कपड़ा चाहा था मेरे पुरखों ने। कुछ एक थे जिन्होंने इन सब से उबर कर एक देश चाहा था, कोड़ों से कत्ल हुए बगैर जिसे वे अपना कह सकें। पर धर्म की आग पर पके अजन्मी पीढ़ियों के गर्भ शिशु खाए शराबी की उल्टियों की तरह तुम्हारी सभ्यता सदियों दूर से गंधाती है मुझे। मैं देखता हूँ कि वहाँ अयाश इतिहास के कोटरों में अकूत अनाज सड़कर बजबजा रहा है। सड़ी सभ्यता के संग्रहालय में रखी वह जड़ीदार शेरवानी मेरे पुरखों की हड्डियों से बनाई गई है। एक भूख सदियों से मेरा पीछा करती है, एक आदिम कराह सीने में सारंगी की तरफ बजती रहती है। तुम ध्यान से देखोगे तो तुम्हें मेरी पीठ पर कोड़ों के 1000 निशान मिलेंगे। माँ कहती है, जन्मजात हैं ये निशान। भूख भर अन्न, धूप भर छत, प्यास भर पानी, बहुत मामूली सी चीज़ें चाही थी मेरे पुरखों ने। पर घृणा के मवाद का खाद पाकर लहलहाती हुई तुम्हारी सभ्यता ने उन्हें भूख में डुबो कर मारा, पानी से बांध कर मारा, इतिहास की छत बनवाई और छत में चुनवा कर मारा। धन्यवाद।